बिहार में अतिक्रमण चल रहा था, तभी एंट्री होती है हमारे सुपर हीरो बुलडोजर बाबा की। जिसने फुटपाथ को घर समझा है, उनका घर अब फुटपाथ बन जाएगा। अरे रुक जाइए बाबा, चाय तो पीजिए ना। पहले अतिक्रमण हटाएंगे, फिर लिट्टी चोखा खाएंगे। अब बुलडोजर चालू होता है और पूरे बिहार का गूगल मैप्स अपडेट हो जाता है या पूरी तरह से अवैध बिल्डिंग हटा दी जाती है। लास्ट में बाबा बोलते, बिहार साफ होगा तभी ट्रैफिक हाफ होगा।